और आज जब मैं सेटअप पे गया तो मैंने अपनी सबसे पहले गोल्डन मिस्ट्री मुर्गियों को खोला और इस मुर्गी को चेक किया जो कि कल ढीली हुई थी। अब ये काफ़ी हद तक बेहतर थी। उसके बाद मैं नीचे गया और यहाँ पर मेरा भाई मुझे बता रहा था कि जंगली कबूतरों ने दो दो बच्चे निकाले हुए हैं। जैसे ही मैं पास जाता था तो ये और पीछे हो जाते थे, मुझे डर लगने लग पड़ा उड़ ही ना जाएँ। और यहाँ पर जब मैं ऊपर आया तो जावा बैठी हुई थी, जावा के साथ बाकी भी काफ़ी ज़्यादा चिड़ियाँ बैठी हुई थी और जावा तो उड़ गई थी, बाकी बैठी हुई थी अभी तक। इसके बाद मैंने अपनी मुर्गी को चेक किया कि ये दाना पानी खा रही है और ये बिल्कुल सेट दाना पानी खा रही थी। और ये जो हमारे 6 कबूतर हैं ये फॉर सेल हैं, जिसको चाहिए वो कॉन्टैक्ट कर सकता है। 3000 इनकी प्राइस है।